आज हम एक आयुर्वेदिक पौधे के बारे में बात करेंगे जिसका नाम है लेंटाना कैमारा। इसको राइमुनिया भी कहते हैं। इस पर देखो, इसके बीज हैं इस तरह के। ये जो हरे होते हैं, जो कच्चे होते हैं तो ये हरे हरे होते हैं, और जब ये पक जाते हैं तो फिर इसका कलर थोड़ा काला सा पड़ जाता है और इस पर बहुत सारे पुष्प रंग बिरंगे आते हैं। इसको हम राइमुनिया भी कहते हैं। इसका नाम मराठी में घनेरी है, पुटुस है। इसे चतुरंगी भी कहते हैं, इसे घानेरी भी कहते हैं, इसे टंटड़ी भी बोला जाता है, इसे पंचफूली भी बोला जाता है और इसे कन्नड़ में पुली कांपा कहा जाता है। इसके पौधों में, ये जो पौधे हैं ये, इसमें सूजन रोधी, कवक रोधी और जीवाणु रोधी गुण पाए जाते हैं। इसका जो उपयोग है एंटी कैंसर, एंटी बैक्टीरियल और एंटी फंगल और एंटी नेमेटोड के रूप में किया जाता है। इसका उपयोग कैंसर को क्योर करने के लिए भी किया जाता है। अस्थमा, खांसी और मलेरिया में भी इस पौधे का बहुत अधिक उपयोग होता है। तो इसके लिए हम इसका ये पंचफूली को लेंगे 10 ग्राम वासा, 10 ग्राम पिया बासा और 10 ग्राम मुलट्ठी और 5 ग्राम काली मिर्च और 10 ग्राम काकड़ा सिंगी, इन सब का पाउडर बनाएंगे और इस सब को 5-5 ग्राम सुबह दोपहर शाम गुनगुने पानी से लेते हैं तो अस्थमा, खांसी और मलेरिया में तुरंत फ़ायदा हो जाता है। अगर किसी को कैंसर है तो कैंसर में इसको धमासा है, जीवंती है, ये लेंटाना है, इनका क्वाथ बनाकर ले सकते हैं तो बॉडी में जो सिंपल कैंसर बनना शुरू हुआ है वो सब समाप्त हो जाएगा। उसके लिए इसका क्वाथ बनाइए, 10 ग्राम तभी तीनों को लीजिए और फिर 400 ml पानी में बॉईल करिए और जब 100 ml बच जाए तो उसे 2 टाइम दिन में पीना है। और डाइट में फ्रूट्स यानी फल, और आपको गेहूं का निषेध करना है, गेहूं नहीं खाने हैं और ड्राई फ्रूट्स लेने हैं। ये जो पौधे हैं इसका अल्सर में भी बहुत अधिक प्रयोग होता है, यानी कि कहीं घाव हो गए हैं त्वचा में, ये तो पत्तियों का पेस्ट लगा सकते हैं।